एवरीवन, आज मैंने अमेज़ॉन से एक बहुत ही काम की चीज़ मंगाई है। तो इस प्रोडक्ट को यूज़ करने से आपका मेंटल स्ट्रेस बहुत कम हो जाएगा। तो इस प्रोडक्ट को यूज़ करने से सबसे पहले तो आपकी मेंटल हेल्थ में बहुत फ़र्क पड़ेगा। आपकी स्किन बहुत ही ग्लोई डूई फ्रेश लगने लगेगी, आप बहुत अच्छा फील करने लगेंगे। तो चलो इसे अनबॉक्स करते हैं और देखते हैं इसके अंदर क्या है।